বানারস এক মন্দিরের শহর। আমি ট্রেন থেকে নেমেই সবার আগে মন্দিরের ঘন্টার শব্দ শুনতে পেলাম। শিলিগুড়ি থেকে বানারস 14 ঘন্টার রাস্তা। মোগলসরাই দীনদয়াল উপাধ্যায় স্টেশনে নেমে ওখান থেকে সাবারি করে লঙ্কাতে যেতে হবে। आज मैं आप लोगों को बनारस घाट सैर करवाऊंगा। भारतवर्ष का सबसे प्राचीन शहर बनारस है। बनारस में बहुत जगह में 100 मीटर गड्ढे खुदने के बाद उसके नमूने लेकर जांच करने के बाद पता चलता है क्या ये शहर सिंधु सभ्यता का समकालीन शहर था, प्राय 5000 साल पुराना। ऐसे शोध का काम अभी भी जारी है और बहुत सी रहस्य खोलना अभी बाकी है। काशी के उल्लेख रामायण, महाभारत और बहुत सी काव्य ग्रंथों में उल्लेख है, जिसमें भीष्म पितामह ने काशी नरेश के 3 पुत्रियों को अम्बा, अंबिका, अंबालिका को अपहरण किए थे और इस अपहरण की परिणाम स्वरूप काशी और हस्तिनापुर की शत्रुता हो गई। बाद में पांडव प्रयागराज जिले में जमुना किनारे कौशाम्बी में नई राजधानी बना के बस गए। उनका राज वत्स कहलाया और काशी पे वत्स का अधिकार हुआ। 6ठी शताब्दी BC। भारतवर्ष में 4 राज्य प्रबल थे जो एक दूसरे को जीतने के लिए आपस में लड़ते रहते थे। ये राज्य थे मगध, कौशल, वत्स और उज्जैनी। कभी काशी मगधों के हाथ में, कभी उज्जैनी के हाथ में, कभी वत्स के हाथ में जाते रहती थी। जब काशी मगध का राजा भीमसार के पास थी तब उनके पुत्र अजातशत्रु ने अपने पिता का हत्या करके सिंहासन में बैठ गई थी। बाद में मगध की राजधानी राजकीय से पाटलिपुत्र स्थानांतर की गई थी और कभी भी अजातशत्रु ने काशी पे आक्रमण नहीं की थी। 4ठी शताब्दी BC। 4ठी शताब्दी में काशी जब मगध राज्य का हिस्सा था उस समय मौर्य वंश मगध के सत्ता में आई। मौर्य वंश के सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म को राष्ट्र धर्म घोषित करके सारनाथ की यात्रा की थी। उनकी संरक्षण में यहाँ एक बौद्ध नगरी तैयार की गई थी जहाँ अनेक मठ, स्तूप बनाई गई थी। मौर्य काल में ही काशी, तक्षशिला और पाटलिपुत्र को जोड़ने वाला सड़क बनाई गई थी जिसे बाद में शेरशाह सूरी द्वारा नवीनीकरण कराई गई थी और वो ग्रैंड टैंक रोड कहा गया। 1ली शताब्दी ईसा पूर्व। मौर्य वंश का पतन के बाद कुषाण वंश के शासक कनिष्क के शासनकाल में और इस नगर में कोई भी विकास कार्य नहीं हुआ। 4ठी से 6वीं शताब्दी। गुप्त काल की आरंभ होने से ही काशी कला के दृष्टि से समृद्धि होते रहा और गुप्त काल की महानतम राजा समुद्रगुप्त की समयकाल में भारत का स्वर्ण युग था। उस समय के मोहरे, शिक्षा प्रतिष्ठान और वनों के प्रमाण आज भी मिलते हैं। 7वीं शताब्दी। 7वीं शताब्दी आरंभ होने के समय ही बौद्ध यात्री युआंगसन काशी में पहुंचा था और काशी को घने आबादी, समृद्धि और शिक्षा का केंद्र बताया। उन्होंने 20 महत्वपूर्ण मंदिरों और एक शिवलिंग जो तांबे के प्लेट से 30 मीटर ऊपर ऊंची थी
उसका उल्लेख उनकी ग्रंथों में किए थे। वास्तव में ये मणिय स्तंभ था जिसका टूटा हुआ लट 1.5 मीटर लंबा, जो आज भी काशी में है। 8वीं शताब्दी में आदि शंकराचार्य का काशी में आगमन हुआ और उन्होंने हिंदू धर्म को पुनर्स्थापित किया। 12वीं से 17वीं शताब्दी मध्यकालीन युग विजय चंद्र की अधीन चली गई थी। 11वीं शताब्दी में काशी कन्नौज की राजा विजय चंद्र को इतिहासकारों ने उस समय का महानतम राजा वर्णित की थी और विष्णु के अवतार के रूप से प्रशंसा की थी। उन्होंने मुस्लिम आक्रमणकारियों को 1114 से लेकर 1118 तक 2 बार हराया और हिंदू धर्म का संरक्षण किया था। विजय चंद्र का पुत्र जयचंद राजा पृथ्वीराज का प्रतिद्वंदी था। सन 1351 से 1388 आंतरिक विवाद का लाभ उठाते हुए कुतुबुद्दीन ऐबक, जो मोहम्मद घुरी का गुलाम था, सन 1194 में কাটে আরতি হচ্ছে আর সেটা আমি তোমাদেরকে দেখাচ্ছি। जयचंद को हराया और उनके हत्या कर दी थी और नगर बर्बाद कर दिया। अकेले बनारस की 1000 मंदिरों को नष्ट कर दिया था और मंदिरों के मलबे के उपयोग मस्जिदों को बनाने में किया था। फिरोज शाह तुगलक मंदिरों को पुनः नष्ट किया था। समय से ये शहर 1451 से 1526 लोधी के शासन में आ गया। शहर के एक बड़ा भाग सिकंदर लोधी द्वारा नष्ट किए गए थे। 16वीं शताब्दी के शुरुआत में मुगल शासक अकबर सत्ता में आए। उन्होंने अपने दरबार के 2 वरिष्ठ मंत्रियों को काशी के मंदिरों को मरम्मत, पुनर्निर्माण और नए निर्माण का आदेश दिए थे। कालांतर में अकबर के पोते औरंगजेब के शासनकाल में उनके आदेश से मंदिरों को पुनः नष्ट किया गया था, जिसमें विश्वेश्वर, कृत्तिवास, वृंद माधव जैसा बड़े मंदिर, हजारों नए मंदिर ध्वस्त किए गए थे और वहाँ पे मस्जिदों के निर्माण कर दिए गए थे। 11वीं से 17वीं शताब्दी शहर को मुस्लिम आक्रमणकारियों ने लगभग 4 बार नष्ट कर दिए गए थे। फिर भी ये नगर जीवित हुआ और बार बार पुनर्जीवित हुआ। 18वीं शताब्दी में सांस्कृतिक के एक पुनर्लहर मराठा के दौरान आया। मराठों ने नगर के पुनर्निर्माण किए। मुगलों के लड़ाई में काशी ने शिवाजी का साथ दिया था, जिसमें काशी मराठों के कृतज्ञता, धन और समृद्धि के कौशल की उपलब्धि बन गया था। एक विख्यात इतिहासकार अलकनंद लिखते हैं कि आधुनिक बनारसी अधिकतर मराठों के रचना है। मराठा और पेशवा द्वारा
मणिकर्णिका, त्रिलोचना, अन्नपूर्णा, साक्षी मंदिर গেটের সামনে আছি। আজকে বিশ্বনাথ মন্দির যাব না, তো সেটা তোমাদেরকে দেখাচ্ছি। विनायक और काल भैरव के अनेक घाट और मंदिरों के पुनर्निर्माण कराए गए थे। इंदौर के रानी अहल्याबाई ने 1775-76 सन में वर्तमान काशी विश्वनाथ मंदिर का निर्माण करवाए गए थे। 18वीं शताब्दी में दिल्ली सरकार का पतन के साथ ही काशी अवध के नवाब के हाथों में चले गए। बाद में 1738 में वर्तमान काशी काशी राज्य के संस्थापक मनसा राम की राजधानी बनी। 1763 में बलवंत सिंह ने रामनगर में एक किला बनवाए। আমি এখন বিশ্বনাথ মন্দিরের গেটের সামনে আছি, সেটা তোমাদের দেখাচ্ছি, जो गंगा नगरी की दूसरी ओर है। अंत में 1794 में वाराणसी ब्रिटिश प्रशासन के अधीन आ गए थे, जिसे बनारस राज्य कहा गए थे। बनारसी नगर की स्थापना 24 जनवरी 1959 को नगर निगम अधिनियम 1959 के तहत नगर पालिका के रूप में की गई थी और 1994 में इस नगर को अपग्रेड कर दिए गए थे। इसका क्षेत्रफल लगभग 79.79 किलोमीटर स्क्वायर है और कुंज बिहारी गुप्ता इस शहर के पहले मेयर और पी के कौल पहले नगर आयुक्त थे।